हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोरिमिनिक डीएम सिरप के बारे में। यह ड्राई कफ और एलर्जिक कफ के लिए उपयोग में ली जाती है। इसका कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरमफेनेरिमिन। और इसे 2 ढक्कन सुबह, 2 ढक्कन दोपहर को और 2 ढक्कन शाम में लेने से तुरंत आराम मिल जाता है। काली घोड़ी